सो गाइस कैसे आप सब, मेरा नाम है सनी और आप सभी का स्वागत है टेक्निकल साइड यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ एंड्रॉइड फोन की एक अमेजिंग टिप्स के बारे में जिसका जानना आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सो आज इस वीडियो में मैं आपको एक एंड्रॉइड के एक ऐसे सीक्रेट टिप्स के बारे में बताने वाला हूँ जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज्यादा यूजफुल कारगर आपके लिए साबित हो सकता है। अब उस फीचर्स का यूज कैसे करना है, आपको कौन से ऐसे स्मार्टफोन में आपको मिलता है, तो देखिएगा जो ये फीचर का नाम है इसका नाम है क्लियर वॉइस। अब ये क्लियर वॉइस काम कैसे करता है, सपोज करो जैसे आप मार्केट में, आप भीड़ इलाके में, आप किसी का फोन कॉल पिक करते हो, बात करते हो, तो उसमें क्या होता है कि आसपास की नॉइज आपको काफी ज्यादा सुनाई देती है, क्लियर वॉइस आपको सुनाई नहीं देता। लेकिन अगर आपके पास वन प्लस का फोन है तो इसमें बाय डिफॉल्ट आपको नेविगेशन बार को जैसे पुल करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा क्लियर वॉइस का। आपको जस्ट इसमें टैप करना है और टैप करके इसे इनेबल कर देना है। अब इसे इनेबल करने के बाद करेगा क्या कि आप चाहे भीड़ भाड़ इलाके में हो, चाहे आप मार्केट में हो, चाहे आप बाहर हो, चाहे आप रेल में हो, कितने भी भीड़ भाड़ इलाके में आप हो जाओ, जब भी आपके पास कॉल आएगा और जब आप कॉल अटेंड करोगे तो आपको एकदम क्लियर वॉइस आपको सुनाई देगा, एकदम क्रिस्प साउंड आपको सुनाई देगा। तो ये काफी ज्यादा यूजफुल फीचर्स है। आप अपने फोन में एक बार चेक करना, नेविगेशन पैनल को डाउन करना और वहां पे जाके सर्च करके देखना। अगर आपको मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं मिलता तो उसके लिए मैं आपके लिए कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि एंड्रॉइड फोन का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फीचर्स है। और ये वाले जो फीचर्स है वो आपको वन प्लस के फोन में बाय डिफॉल्ट आपको मिल जाएगा। मेरे पास वन प्लस 13 का स्मार्टफोन है और मैं इसमें जाके आपको दिखाता हूं इस वाले फीचर्स को आपको कैसे इनेबल करना है। मैं आ चुका हूं मोबाइल की मेन स्क्रीन में। अब आपको यहाँ पे क्लिक कॉपी करना है। आपको ध्यान से देखना, आपको नेविगेशन पैनल को ऊपर से इस तरीके से डाउन करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई दे क्लियर वॉइस का। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लियर वॉइस लिख के आ रहा है। आपको इसमें लॉन्ग प्रेस करना है और जैसे आप लॉन्ग प्रेस करोगे फाइनली आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा और आपके सामने यहाँ पे डेमो के साथ यहाँ पे दिखाया हुआ भी है कि अगर आप भीड़ में आप फोन यूज करते हैं तो आपको कुछ इस टाइप का नॉइज दिखाई देगा और इसे ऑन करने के बाद आपको कुछ आसपास के नॉइज इस तरीके से गायब हो जाएगा। तो क्लियरली आपको यहाँ पे जो क्लियर वॉइस वाला ऑप्शन है यहाँ पे लिख के भी आ रहा है फिल्टर आउट बैकग्राउंड नॉइज व्हाइल यू आर ऑन कॉल, यानी कि जब भी आप कॉल पर होंगे तो आपके आसपास का जो नॉइज है उसे एकदम फिल्टर कर देगा। तो सिंपली आपको इस फीचर्स को ऑन कर देना है और ऑन करके छोड़ देना इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से आपको ऑन करके छोड़ देना है और यहां से आ जाना है बैक। अब जब भी आप किसी से बात करोगे फोन पे तो आसपास के नॉइज आपको नहीं सुनाई देगा, आपको एकदम क्लियर क्रिस्प साउंड आपको सुनाई देगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा मुझे लाइक करके जरूर बताना। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी गाइस, तब तक के लिए बाय बाय।